हेलो गाइस, हम आए थे आटा पिसवाने गाइस। तो हम लोग आटा पिसवा लिए है, अभी जा रहे हैं घर गाइस ड्राइंग करते हुए गाइस। तो आप लोग जुड़े रहना अपने ड्राइंग में गाइस, देखना कि कौन कौन आते हैं कौन कौन नहीं। वीडियो में लोगों को देखना गाइस क्या क्या रिएक्शन रहता है कि नहीं गाइस। तो चलो चलते हैं गाइस।